हेलो फ्रेंड्स आज ना आप टॉपिक से धोरण छ हिंदी विषय द्वितीय सत्र जेमा पाठ बे अनूठे इंसान आज ना वीडियो में आप आ पाठ ना स्वाध्याय नु सोल्यूशन जोवाना चाहिए तो चलो वीडियो शुरू करिए प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर दीजिए नंबर एक नेपोलियन और उसकी बहन के स्वभाव में क्या अंतर था तो जवाब रखीशु नेपोलियन जहां गंभीर और आत्मनिर्भर स्वभाव का था वही उसकी बहन सरल और दयालु स्वभाव की थी नंबर आप नेपोलियन की जगह होते तो क्या करते तो जवाब रखीशु यदि मैं नेपोलियन की जगह होता तो मैं भी साहस और अनुशासन के साथ अपने लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास करता नंबर त्रन आप अपने जेब खर्च का उपयोग किस प्रकार करते हैं मैं अपने जेब खर्च का उपयोग किताबें खरीदने जरूरतमंदों को मदद करने और अपने ज्ञानवर्धन के लिए उपयोग करता हूं नंबर चार बापू के बारे में आप क्या जानते हैं बापू महात्मा गांधी जी सत्य और अहिंसा के पुजारी थे वे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख नेता थे प्रश्न नंबर पांच बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे बापू धन इकट्ठा कर रहे थे ताकि वह देश की स्वतंत्रता और जरूरतमंदों की सहायता के लिए उपयोग कर सके नंबर छ, आपको कौमुदी का पात्र कैसा लगा और क्यों कौमुदी का पात्र मुझे प्रेरणादायक लगा क्योंकि उसने देश के लिए अपनी सोने की चूड़ी और रत्न रत्नझड़ित बूंदे दान कर दी थी नंबर सात क्या आपने भी कभी अपने माता पिता के सामने गलती स्वीकार की है उस घटना को अपने शब्दों में बताइए तो जवाब हाँ, एक बार मैंने खेलते समय अपना होमवर्क नहीं किया था जब माने पूछा तो मैंने अपनी गलती स्वीकार की और माफी मांगी हमें जो प्रश्न नंबर बे उदाहरण के अनुसार संयुक्त वर्ण में से બને દો દો શબ્દ લીખીએ તો અહીંયા આપણે એક થી પાંચ શબ્દો અને વર્ણ આપેલ છે નંબર બે ચિત્ત અને સત્ય તેવી જ રીતે નંબર ત્રણ નંબર ચાર અને નંબર પાંચ માં આપણે બબે શબ્દ આ રીતે लिखिशु હવે જોઈશુ પ્રશ્ન નંબર 3 ચર્ચા કીજીએ નંબર 1 મહાત્મા ગાંધી ઓર દેશ પ્રેમ તો આપણે જવાબ લખીશુ મહાત્મા ગાંધી કા દેશ પ્રેમ ઉનકે હર કાર્ય મે ઝલકતા થા ઉનહોને સત્ય અહિંસા ઓર સ્વદેશી આંદોલન કે માધ્યમ સે દેશ કો સ્વતંત્રતા કી રાહ દિખાઈ नंबर बे इंसान अनूठा कब कहलाता है इंसान अपने गुणों ईमानदारी साहस और दूसरों की भलाई के कार्यों के कारण अनूठा कहलाता है नंबर त्रन तुम अपने देश की सेवा कैसे करोगे मैं अपने देश की सेवा ईमानदारी से अपने कर्तव्यों को निभाकर, स्वच्छता बनाए रखकर

नंबर बेम अपने रंगीन विशेषण वाक्य करीसु यह त्योहार रंगीन और खुशियों से भरा है नंबर लोभी व्यक्ति का अंत दुखद होता है नंबर चार गुणवत्ती स्त्री परिवार की शोभा बढ़ाती है नंबर पांच बलवान व्यक्ति कमजोर की मदद करता है नंबर शक्तिमान देश को कोई झुका नहीं सकता नंबर सात दयावान व्यक्ति का हर जगह सम्मान होता है नंबर यह चमकीला कपड़ा बहुत सुंदर है नंबर नौ कुतुब मीनार दर्शनीय स्थल है नंबर दस भारतीय संस्कृति विश्व में प्रसिद्ध है प्रश्न नंबर

બીજું ઉદાહરણ છે સાપ તો સાપિન તો તેના આધારે આપણે બીજા શબ્દ કરીશું કુંભાર તો કુંભારીન નાગ તો નાગીન ગ્વાલિન ત્રીજું ઉદાહરણ છે મોર તો મોરની તો તેના આધારે આપણે થશે શેર તો શેરની જાદુગર તો જાદુગરની માસ્ટર તો માસ્ટરની डॉक्टर तो डॉक्टरनी ऊंट तो ऊंटनी तो आ रीते બધા જ શબ્દોના લિંગ પરિવર્તન કરી ઉદાહરણ પ્રમાણે આપડે જવાબ તૈયાર કરવાના છે હવે જોઈશું પ્રશ્ન નંબર 6 પ્રશ્ન 5 મે જિન શબ્દો કે લિંગ પરિવર્તન કીયે હે ઉનકા વાક્ય મે પ્રયોગ કીજીએ તો અહીંયા આપને બે ઉદાહરણ આપેલા છે જેમાં એક ઉદાહરણ જોઈએ हिरણ તો हिरની તો તેના પરથી વાક્ય છે हिरણ દોડરા છે हिरની દોડ રહી છે તો આ રીતે આપણે બ્લિંક પરિવર્તન કરી અને તેના વાક્ય બનાવવાના છે અહીંયા શબ્દો તો આપણને આપેલા છે તો હવે આપણે વાક્ય શરૂ કરીએ મેઢક તો મેડકી તો તળાવ મે મેઢક ટર ટર કર رہا છે બીજું વાક્ય મેડકી તળાવ મે छिप गई नंबर बे देव देवी तो देव का आशीर्वाद सबके लिए शुभ होता है देवी मां की पूजा की जाती है नंबर त्रन शेर अने शेरनी शेर जंगल का राजा है शेरनी अपने सावकों की रक्षा करती है नंबर चार नाग तो नागिन नाग मंदिर के पास देखा गया नागिन पेड़ पर चढ़ रही थी तो आ रीते આપણે વાક્ય બનાવવાના છે હવે જોઈશું પ્રશ્ન નંબર 7 ચિત્ર કે આધાર પર ચર્ચા करके कहानी लिखिए तो તમારી ટેક્સટબુક માં કેટલાક ચિત્રો આપેલા છે અને તેના આધારે આપણે એક વાર્તા બનાવવાની છે તો શરૂ करिए एक समय की बात है एक सुंदर जंगल में एक हिरन कछुआ कौआ और चूहा गहरे दोस्त थे वे अपना समय खुशी खुशी बिताते थे खेलते और एक दूसरे की मदद करते थे एक दिन जब हिरण झील के पास पानी पी रहा था उसके दोस्त पास ही धूप का आनंद ले रहे थे कछुआ और चूहा कहानियां सुना रहे थे और पास में बैठा चहक रहा था अचानक एक शिकारी जंगल में आया और उसने को पकड़ने के लिए जाल बिछा दिया इस खतरे से अनजान हिरन जाल में फंस गया बेचारा हिरन मदद के लिए पुकारने लगा और उसके दोस्त उसे बचाने के लिए तुरंत दौड़ पड़े चतुर चूहे ने तुरंत जाल की रस्सियों को काटना शुरू कर दिया जबकि कौवा शिकारी पर नजर रखते हुआ था। कछुआ भी धीरे धीरे पास आकर मदद करने लगा उन्होंने मिलकर समय रहते हिरन को जाल से आजाद कर दिया जब शिकारी वहां पहुंचा तो उसने जाल को खाली पाया तब तक हिरन भाग चुका था और उसके दोस्त सुरक्षित छिप गए थे शिकारी निराश होकर चला गया और जानवर अपनी सफलता पर खुश हो गए हवे आप जोईसू स्वाध्याय स्वाध्याय प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर दीजिए नंबर एक नेपोलियन की बहन का नाम क्या था नेपोलियन की बहन का नाम इलाइजा था नंबर बे नेपोलियन लड़की को अपने घर क्यों ले गया नेपोलियन लड़की को इसलिए अपने घर ले गया क्योंकि वह अमृत की हानि की भरपाई के पैसे अपनी मां से दिलवाना चाहता था नंबर त्रन गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़की का नाम क्या था गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़की का नाम कौमुदी था नंबर चार गांधी जी ने कौमुदी से क्या कहा गांधी जी ने कौमुदी से कहा तुम्हें दोनों चूड़ियां देने की जरूरत नहीं है एक ही चूड़ी लेकर मैं तुम्हें अपने हस्ताक्षर दे दूंगा नंबर पांच हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने क्या लिखा हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने लिखा तुम्हारे इन आभूषणों की अपेक्षा तुम्हारा त्याग ही सच्चा आभूषण है प्रश्न नंबर बे क अपने गांव में घटी कोई आंखों देखी घटना के बारे में लिखिए आंखों देखी घटना अब कोई घटना जोई हो तो तीन अविषय आपने लक्षणों छे मेरे गांव में एक बार बारिश के दौरान नजदीक की नदी में बाढ़ आ गई कई घर पानी में डूबने लगे गांव के सभी लोग मिलकर एक दूसरे की मदद करने में जुट गए मैंने देखा कि मेरे पड़ोसी ने अपनी नाव से कई लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया उनकी हिम्मत और त्याग से गांव के लोग प्रेरित हुए नौ प्रश्न ख इस इकाई के आधार पर अपने मित्रों से पूछने के लिए पांच प्रश्न बनाइए तो आ पाठ से तेना आधारे तुम्हारे तुम्हारा मित्रों ने पांच प्रश्न पूछवाना छे और ते અહીં આપણે લખવાના जे आप लखी सकिए नंबर एक आपने नेपोलियन के बारे में क्या सीखा नंबर क्या आपने कभी किसी जरूरतमंद की मदद की है नंबर के विचारों में से कौन सा विचार आपको सबसे अधिक प्रेरित करता है नंबर चार सत्य और अहिंसा का पालन करना कितना कठिन है नंबर पांच अगर आप किसी की मदद करते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है तो आ रीते आपड़े प्रश्नो पूछी सके और तुम्हारे आ रीते प्रश्नो लिखवाना छे प्रश्न नंबर 3 विराम चिन्हों का उपयोग करके परिच्छेद फिर से लिखिए और अनुवाद कीजिए तो यहां आपड़े जे पैराग्राफ आपेल छे फकरो आपेल छे તેમાં આપણે અહીંયા બધા જ જરૂરી વિરામ ચિહ્નો જે આપણે યોગ્ય હોય તે લખવાના છે લગાવવાના છે અને તેનો અહીંયા આપણે અનુવાદ કરવાનો છે તો શરૂ કરીએ આ રીતે આપણે આ ફકરો લખી શકાય આ ફકરો તમે જોઈ અને તમારી નોટમાં લખી લેજો તેનો ગુજરાતી અનુવાદ પણ આપણે આ રીતે કરવાનો છે